दोस्तों रिंकू ब्लॉग के नई वीडियो में आपका स्वागत है। आज मैं आपको एक ऐसा दिल दहला देने वाला वीडियो दिखाने जा रहा हूं जिसे देखने के बाद आप कहेंगे क्या आज के समय में इतनी कोई मानवता दिखा सकता है। हे मेरे भगवान, जो भी ये मेरा वीडियो देख रहा है उसके माता पिता की उम्र बढ़ाना है, लेकिन आपको उसके लिए करना क्या होगा, चैनल को लाइक करना होगा और सब्सक्राइब करना होगा, कमेंट में हर हर महादेव लिखना होगा। दोस्तों ये ट्रेन ड्राइवर अपनी ट्रेन चला रहा था रोज़ की तरह, लेकिन आज इसकी ट्रेन के सामने एक गाय आ जाती है। ये ड्राइवर काफ़ी बार हॉर्न बजाता है और अपनी गाड़ी स्लो भी करता है, लेकिन ये गाय हटने का नाम नहीं लेती। आखिरकार ड्राइवर को इसकी जान बचाने के लिए अपनी ट्रेन को रोकना पड़ा। ड्राइवर ने अपने साथी को नीचे भेजा ताकि वो गाय को हटा सके और गाय की जान बच सके। दोस्तों आज के समय में भी इतनी कोई मानवता का परिचय दे सकता है, इस ड्राइवर ने साबित कर दिया है। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए। धन्यवाद।